डियर व्यूअर्स, पिछली वीडियो में भी हमने डिफ्थोंग्स के साथ डील किया, यानी कि दो वॉल साउंड्स जब एक साउंड प्रोड्यूस करती हैं तो हम इनको डिफ्थोंग्स कहते हैं। इसमें से एक वॉल ही सिर्फ आवाज़ देता है और दूसरा होता है साइलेंट। तो पहले हमने जो साउंड्स दो की थी वो थी ओ आई यानी कि ओए और ओ ए यानी कि ओ। और आज हम डील करेंगे मज़ीद टू साउंड्स के साथ और फिर आप इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, बच्चे को इसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करवाइएगा। तो आज की जो हमारी साउंड्स हैं, सबसे पहले हम देखेंगे कि ओ वाई, जब ये दो साउंड्स आपस में मिलती हैं तो वी से ओए ओए, सो वी कॉल इट ओए। जैसे कि अब हम इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं कि इससे हम कैसे वर्ड्स बना सकते हैं, जैसे ब ओए बॉय। अब कई लोग इससे बवाए कहते हैं, बवाए, तो ये इस तरह गलत प्रोनाउंसिएशन की वजह भी यही होती है कि हमें फोनिक्स का कॉन्सेप्ट नहीं होता, जिसकी वजह से हम इसे बवाए कहते हैं या बवाए कहते हैं। दिस इज़ बॉय, ब ओए बॉय। और इसी तरह लेट्स सी द अदर वर्ड, ट ओए टॉय। अब ये टाई भी नहीं है या टवाई भी नहीं है कि अक्सर टवाई भी कहते हैं। सो एक्चुअली दिस इज़ टॉय टॉय। और जो टी है दिस इज़ ट, दैट इज़ द साउंड, सो वी कॉल इट टॉय। इसी तरह नेक्स्ट इज़ ज ओए जॉय। जॉय का मतलब होता है अंदरूनी खुशी, एक होती है हैप्पीनेस जो आप किसी भी चीज़ पे महसूस करते हैं, लेकिन जॉय एक ऐसी खुशी होती है जो आपके अंदर से निकलती है। दिस इज़ एन इनर हैप्पीनेस, बेइंतहा जो एक आप खुशी महसूस करते हैं, दैट इज़ कॉल्ड जॉय। तो इसको भी कई लोग जो हैं वो जॉय रीड करते हैं, ये जॉय, तो दैट्स द रॉन्ग प्रोनाउंसिएशन, क्योंकि इसकी वजह यही होती है कि वी डोंट हैव क्लियर कट आइडिया अबाउट फोनिक्स। सो दिस इज़ ज ओए जॉय। तो देयर आर अ नंबर ऑफ वर्ड्स, बेशुमार अल्फाज ऐसे हैं जो ओए साउंड के साथ आप बना सकते हैं और बच्चे को ये सिखा भी सकते हैं। और अगर वो फोनिक्स सीख जाए तो वो इनिशियल स्टेज के ऊपर भी 5 to 6 लेटर वर्ड्स भी आसानी से पढ़ सकता है। आई गिव यू एन एग्जाम्पल राइट नाउ। जैसा कि आप एक वर्ड है कंपैरेटिवली बड़ा है, सो आई राइट इट हेयर, E M P L O Y, दिस इज़ एम्प्लॉय। सो ऑब्वियसली ये बहुत छोटे बच्चे से आप एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो ये वर्ड रीड करे, बट ही कैन। E A E M H M L, and then the sound I have told you right now, oi, employ. Oi sound is also found here. So this is comparatively difficult word for a child, but he can do it. So इस साउंड के साथ डील करने के बाद आज की वीडियो में मज़ीद एक और साउंड से आपको मैं एक्वेंट करना चाहूँगी, वो है ओ डब्ल्यू, आओ आओ आओ, दैट इज़ द साउंड। So when he gets these words together, he will be able to do it quite easily. That is owl. That is OWL, owl, owl. And the next word is brr, owl, brown. And in this brown we also have this ow sound. Then दैट इज़ फ्राउन। फ्राउन का मतलब तेवरी चढ़ाना, माथे के ऊपर जो क्रीजेस पड़ती हैं गुस्से से, दैट इज़ फ्राउन। समवन इज़ फ्राउनिंग एट समवन, गुस्से से देखना और तेवरी चढ़ाकर जबकि माथे के ऊपर क्रीजेस बनी हुई हों, तो दैट इज़ कॉल्ड फ्राउन। द नेक्स्ट वर्ड इज़ ख आउ क्राउन। सो दिस इज़ the sound with which you can make a lot of words and the child can read a lot of words. So stay with me, then there will be more new sounds in the next video. Subscribe the channel. Allah Hafiz.